दोस्तों सबसे पहले मैं मुर्गा मुर्गियों के लिए रोटी भिगा देता हूँ। रोटी भिगाने के बाद मैं अपने मुर्गा मुर्गियों को खोलने चले जाता हूँ। तो हमने कुछ इस तरह से मुर्गा मुर्गी रख रखे हैं। फिर मैं इनको खोल देता हूँ तो हमारा कबूतर का बच्चे का डब्बा तो नीचे गिर गया था। फिर मैं इन सबको खोलने के बाद अंदर चले जाता हूँ अपने छोटू को निकालने के बाद इसको मैं बाहर निकाल के देखता हूँ तो काफ़ी बड़ा लगता है। जब आया था जब हमारे कन्ने बहुत ही छोटा था। ये देखना आप मेरी वीडियो। फिर उसके बाद अपने मुर्गे को खोल देता हूँ। फिर इन सबको दाना डालने के बाद मैं देखता हूँ कि रोटी खाने भी चले जाएंगे। तो इनको खाने देते फिर मैं आपको अंदर जाके अपने वजीफपुर की कॉलोनी का कुछ सीन बता देता हूँ कि किस तरह से काम चल रहा है।